सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। देन यार अभी 2 मिनट रुको, कैमरा सेट नहीं हो रहा है। चलो सेट तो हो गया। देन यार ये मेरा नया पीसी बिल्ड है गैस। इसको मैं एक बिल्ड करने में 10,000 से 15,000 तक कुछ हुआ है। और डिस्प्ले गैस 3-4 हज़ार का है यार, बहुत कम दाम का है। देन यार इस पीसी बिल्ड में मैं डाला हूँ i5 3rd Gen प्रोसेसर, अभी दिखा दूंगा 2 मिनट में। एंड उसके साथ साथ 8 GB रैम इंस्टॉल्ड है। देन चलो दिखा दे रहा हूँ। i5 प्रोसेसर 3rd Gen का है गाइस। H61 मदरबोर्ड है गाइस। देन यार इसमें GT 710 ग्राफिक कार्ड भी डाला हूँ यार। चलो बैक हो जाता हूँ गाइस। 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है यार। नेटवर्क कनेक्ट नहीं हुआ, 2 मिनट रुक जाओ गाइस। तो उसके साथ साथ इसमें स्पीकर भी अभी तक इंस्टॉल नहीं है, इसलिए मैं वॉइस ओवर करना पड़ा वीडियो का। देन देख सकते हैं यार कैसे बिल्ड है यार। कैबिनेट भी नहीं है मेरे पास अभी। देन रुक जाओ, 2 मिनट बैक कर ले रहा हूँ। चलो अभी चेक करवा दूंगा गैस। इजीली ऑन हो जा रहा है, मतलब लैग तो दिख नहीं रहा। गेमिंग टेस्ट भी किया था लेकिन लैग नहीं दिखा गैस। इस वीडियो में 100 व्यू से ज़्यादा हो गया तो आपको गेमिंग टेस्ट का वीडियो आ जाएगा यार। इसलिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन पे सेट कर लेना। देन देख सकते हैं मेरा सेटिंग में 1800 MB काफ़ी है गैस इसको चलाने के लिए, ब्लू स्टैक को। अरे वही रैम बोलने वाला हूँ, 2 GB रैम काफ़ी है। बट तुम लोगों को स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए तो यार 4 GB रैम तो लगवाना पड़ेगा। तो इसलिए मैं 4 GB और विंडोज़ को रन करने के लिए 4 GB 8 GB रैम डाल लिया हूँ। रुक जाओ यार। चलो हो गया गैस। इस आपको भी बाय करना है तो यार सभी प्रोडक्ट्स का लिंक इन डिस्क्रिप्शन दे दूंगा यार। देख सकते हैं कितना सिंपली ऑन हो गया। अरे यार इसको ब्लर करना पड़ेगा अभी। चलो पास कर लूँगा डाउनलोड्स को। देन यार इसमें मैं खेलता हूँ, स्टैंडर्ड में खेलता हूँ। 2 मिनट वेट कर लेना, दिखा दे रहा हूँ सेटिंग्स। सेटिंग में चला जा, कंट्रोल्स, डिस्प्ले। हाँ चलो स्टैंडर्ड में गैस। FPS पे लो पे सेट किया हूँ। देन यार एक्सपीरियंस तो स्मूथ मिलता है यार, लैग तो दिखता नहीं है गैस। 10-15 में हज़ार में सोच ही सकते हैं कैसे भी बिल्ड होता होगा। देन मिलते हैं अगले वीडियो पे।